ये सेट है। मिक्सर सिस्टम इसके ऊपर ही है, यहाँ पे ऊपर की तरफ देख सकते हो टॉप में। और दोस्तों इसमें बैक साइड पे इसका एम्पलीफायर सेक्शन है और इसका मॉडल नंबर लिखा हुआ है। तो इसमें जो प्रॉब्लम है दोस्तों, जो इसका सेकंड वाला जो स्पीकर है वो बढ़िया बज रहा है, एकदम बेहतरीन। लेकिन जो ये एम्पलीफायर वाला चैनल है ये बढ़िया नहीं बज रहा है। तो क्लेरन JM1212 ये इसका मॉडल नंबर है। अभी हम आपको दिखाएंगे, मतलब साउंड में क्वालिटी नहीं आ रही एक बार भी। ये दूसरा हमने लगा के देखा, क्योंकि कस्टमर दूसरा नहीं लगाया लेके आया, हमने अपना स्पीकर लगा के देखा, एकदम साफ़ आवाज़ आ रही थी। लेकिन जो इसके इंटरनल स्पीकर है, जो इसके अंदर सिस्टम है, वो बिल्कुल ही गंदा बज रहा है। काफ़ी बहुत फटी फटी आवाज़ आ रही है, बहुत ही गंदी आवाज़ आ रही है। तो सेट को ऑन करते हैं, प्लग लगाते हैं, अभी आपको चला के दिखाते हैं। तो सेट को ऑन कर दिया है, अभी इसे कनेक्ट करेंगे। इसके अंदर ब्लूटूथ डिवाइस लगवा रखी है कस्टमर ने, 150-200 रुपये में जो चिप लग जाती है वो। तो हम दोस्तों अभी से कनेक्ट करते हैं, दिखाते हैं। तो कनेक्ट कर दिया हमने, सेट ऑन हो चुका है। तो अभी साउंड प्ले करेंगे, देखिए। ये देखिए दूसरा स्पीकर बढ़िया चल रहा है। मतलब जो इंटरनल स्पीकर है काफ़ी फटी फटी आवाज़ आ रही है, आप देख सकते हो। ये प्रॉब्लम है इसके अंदर, देख सकते हो दोनों स्पीकर जो है ऐसे ही काम कर रहे हैं, काफ़ी गंदा साउंड आ रहा है। तो दोस्तों ऐसी प्रॉब्लम होती है तो कैसे चेक करना चाहिए, कैसे नहीं, आपको कम्प्लीटली क्या चेक करना चाहिए। तो दोस्तों आपका मिक्सर सिस्टम ऑडियो बोर्ड इसके ऊपर है और नीचे हमारा दोस्तों एम्पलीफायर सेक्शन है। तो ये जो फॉल्ट आता है दोस्तों एम्पलीफायर सेक्शन में आता है, यानी कि जहाँ पे आपका बोर्ड लगा होता है। तो जल्दी से ओपनिंग करते हैं इसकी, ओपन करते हैं इसको, सभी पेज खोलते हैं इसके और आपको दिखाते हैं। तो जो भी बंदे नए हो यार, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री है, कोई पैसा नहीं ले रहे, कोई चार्ज नहीं ले, बिल्कुल फ्री में आपको सिखा रहे हैं, लाइव क्लास दे रहे हैं। इसमें आपको कुछ नहीं जाएगा, सिर्फ आपका एक सब्सक्राइब करना है, आपको हमारा मनोबल बढ़ेगा। हम नेक्स्ट वीडियो बनाने की पूरी कोशिश करते रहेंगे आपके लिए। रोज़ एक वीडियो बनाते हैं यार, आपके लिए इतनी मेहनत करते हैं, प्लीज़ यार एक वीडियो को लाइक कर दो। हम आपके लिए नेट भी खर्च करते हैं, अपना समय भी लगाते हैं, वीडियो एडिट भी करते हैं, बहुत सारा काम होता है दोस्तों। देखिए, तो दोस्तों देखिए हमारा ये जो स्पीकर है ये वाला, ये बिल्कुल करेक्ट बज रहा है, ठीक है, यानी कि आउटपुट वाला बिल्कुल करेक्ट बजा, लेकिन इंटरनल वाला जो है वो दिक्कत कर रहा है। तो हमारा जो इंटरनल स्पीकर है उसके हमें ट्रैक को फाइंड करना होगा कहाँ गए हुए हैं। पहले मैं आपको दोस्तों एक्सटर्नल जो स्पीकर है इसके अंदर, मैं उसके ट्रैक दिखा देता हूँ। देखिए ये दो हैं एक्सटर्नल स्पीकर के ट्रैक हैं। तो ये जो ट्रैक गए हुए हैं, देखिए निगेटिव निगेटिव तो दोनों के एक ही है, ये पॉजिटिव पॉजिटिव बीच वाले हैं। तो ये निगेटिव पॉजिटिव यहाँ पे शुरू की 2 पिनें हैं। तो ये जो पॉजिटिव है यहाँ पे आकर ये दोस्तों रिले पे चली गई, यहाँ पे रिले लगाई गई है स्पीकर प्रोटेक्शन के लिए, अगर ट्रांजिस्टर शॉर्ट हो जाते हैं। तो देखिए ये रिले है, ये नॉर्मल ओपन पे यानी कि बीच वाली पिन पे लगी हुई है रिले के। और रिले का जो कॉमन पॉइंट है वो दोस्तों हमारा यहाँ से जंपर लग के दोस्तों ट्रांजिस्टर पे आया हुआ है। मतलब यहाँ टोटली ये रिले सिस्टम है 2 पोल की, ये जो रिले लगी हुई है 2 पोल की, मतलब एक चैनल अलग दूसरा चैनल अलग, ठीक है ना। अगर एक चैनल में फॉल्ट होगा तो दूसरा चैनल अपने आप ही यहाँ पे प्रोटेक्ट हो जाएगा, बंद हो जाएगा, क्योंकि 12 वोल्ट एक ही चैनल से है। और ये एक साइड पे, ये एक साइड पे, ठीक है। तो इधर की जो साइड है दोस्तों ये हमारी अलग, हमारे देख सकते हो इधर के सेक्शन में गई हुई है। मतलब इधर के तो 2 ट्रांजिस्टर हैं, सीधा हाथ की तरफ 2 ट्रांजिस्टर हैं, यहाँ से जंपर लग के मैं दिखा देना चाहता हूँ। ये देखिए ट्रैक करते हुए अगर हम जा रहे हैं तो ये जो यहाँ पे 2 जंपर लगे हुए हैं ये, और ये जो 2 रेजिस्टेंस लगे हुए हैं ये दोनों, ये स्पीकर के लिए है, मतलब जो सही स्पीकर बजे उसके लिए, ठीक है ना। तो मतलब इसका मतलब दोस्तों उधर के सेक्शन में हमारा कोई फॉल्ट नहीं है, उधर से हमें कोई मतलब नहीं है, ठीक है ना। फिर भी मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए ये इधर गए हुए हैं, यहाँ से सीधा जंपर करके रेजिस्टेंस के बीच वाले पिन पे गए हुए हैं। देखिए यहाँ से जंपर करके बीच वाले रेजिस्टेंस पे गए हुए हैं। जब हमारी दोनों रेजिस्टेंस एमीटर से आउटपुट करती है ना, तो हमारे स्पीकर का प्लस बनाती है। तो यहाँ से दोस्तों हमारा इधर का चैनल अलग हो गया, उधर का चैनल अलग हो गया। तो उधर के चैनल में तो हमने प्रॉब्लम नहीं है, चैनल में प्रॉब्लम है इधर वाले। तो बीच वाले पॉइंट से हमें ये देखना होगा कि ये रेजिस्टेंस ओके है नहीं है। तो हमारा इधर का ड्राइवर सेक्शन अलग है, उधर का ड्राइवर सेक्शन अलग है, ठीक है ना। तो इधर का ड्राइवर सेक्शन के लिए यहाँ पे 2 ट्रांजिस्टर लगे हुए हैं उल्टे हाथ पे, जिधर में प्रॉब्लम आ रही है।
भाई जो दिक्कत आ रही है वो अंदर गए हुए हैं 2 तार। तो इसके जो ट्रैक है यहाँ पे देखिए, ये एक रेजिस्टेंस ये लगी हुई है बड़े वाली, और यहाँ से सीधा जंपर आउटपुट करके प्लस वाला यहाँ से आउट हो गया, देख सकते हो नेगेटिव आउट है। इसमें समझने में थोड़ी दिक्कत आ रही होगी, लेकिन मैं आपको बता देना चाहता हूँ जो लेफ़्ट चैनल है वो इंटरनल स्पीकर के लिए, राइट चैनल दोस्तों एक्सटर्नल स्पीकर के लिए, बस आप इतना समझ लीजिए। यहाँ पे 2 रेजिस्टेंस लगी हुई हैं सफ़ेद सफ़ेद, ये हमारे स्पीकर के लिए है। तो हमें सबसे पहले इन्हीं रेजिस्टेंस को चेक करना होगा, हमें ये चेक करना होगा कि इन पे रीडिंग ओके है नहीं है। तो दोनों कंटिन्यूटी मोड पे लगा लिया हमें, दोनों रेजिस्टेंस पे दोस्तों बीप साउंड आना चाहिए, मतलब 0.25 ओम आने चाहिए, यानी कि 1 ओम से मतलब 0 ही हो जाना चाहिए। तो पहले रेजिस्टेंस चेक करते हैं। तो ये देखिए दोस्तों, पहली रेजिस्टेंस चेक करते हैं यहाँ पे, तो देख सकते हो पहले रेजिस्टेंस में 0 ओम्स आ रहे हैं। तो ठीक है, अगले रेजिस्टेंस चेक करते हैं। देखिए तो ये भी रेजिस्टेंस ठीक है हमारी, और इधर की रेजिस्टेंस तो दोस्तों चेक कर लेते हैं, लेकिन इधर की रेजिस्टेंस से कोई मतलब नहीं, क्योंकि दोस्तों जो राइट साइड का जो चैनल है वो आउटपुट के लिए है, और लेफ्ट साइड का जो चैनल है वो दोस्तों इनपुट के लिए। मतलब इनपुट का मतलब ये जो इंटरनल स्पीकर, सॉरी ठीक है ना, इंटरनल, इनपुट नहीं इंटरनल स्पीकर। तो जो इंटरनल स्पीकर है उस वाले में प्रॉब्लम है, लेकिन यहाँ पे देखिए दोस्तों जो मैं चेक कर रहा हूँ, तो हाँ देखिए अब आ रही है बिल्कुल करेक्ट। तो हमारी जो रेजिस्टेंस है ये वाली, इनकी वजह से भी ऐसी दिक्कत बनती है, हमें पहले ट्रैकिंग करनी होती है। तो ये जो दिक्कत बन जाती है दोस्तों हमारे इंटरनल रेजिस्टेंस की वजह से बन जाती है, लेकिन ये जो रेजिस्टेंस है हमारी दोनों साइड की बिल्कुल ओके हैं। तो हमें यहाँ पे दोस्तों फॉल्ट नज़र आ गया है, देख सकते हो बोर्ड जो है ये ट्रांजिस्टर पे से ढीला हुआ है, और यहाँ पे जो ये ट्रैक हैं बोर्ड को हिलाने पे अलग ही दिख रहा है कि ये जो ट्रैक है बिल्कुल अलग हुए हुए हैं। अगर बोर्ड को छोड़ दें तो अपनी ये जगह पे आ जा रहा है, लेकिन पता नहीं लग पा रहा। जैसे हमने हल्का सा बोर्ड को हिलाया तो हमें यहाँ ट्रांजिस्टर की पिन उखड़ी हुई दिख गई। और जब दोस्तों ट्रांजिस्टर आपका चाहे 5200 हो चाहे 1944 हो, आउटपुट में तो दोस्तों ट्रांजिस्टर लगा होता है, अगर उसकी पिन दोस्तों उखड़ जाती है तो एक ही ट्रांजिस्टर से दोस्तों वोल्टेज आती है, तो उसमें दोस्तों फटी फटी वॉइस आती है, मतलब आपकी साउंड पूरा अच्छे तरीके से नहीं हो पाएगा क्लियर। तो यही दोस्तों इसमें प्रॉब्लम बननी है। तो देख सकते हो दोस्तों ये जो साइड है इसी साइड पे हमारी दिक्कत आ रही है, और इसी साइड का जो ट्रांजिस्टर है यहाँ पे पेच निकला हुआ है ऑलरेडी, और यहाँ से जैसे ये वाइब्रेशन कंपन करी होगी इसने, और दोस्तों वो हमारा प्रिंट फट गया। तो सबसे पहले तो हमें यहाँ पे पेच ही लगाना होगा एक। तो हमने यहाँ पे मोटी चूड़ी का एक पेच लगा दिया, अच्छे से कस देंगे इसको अच्छे से, तो उसके बाद हम इस पर काम करेंगे, ठीक है। तो दोस्तों देखिए फॉल्ट यहाँ पे मिल गया है। अगर दोस्तों फॉल्ट ये नहीं होता तो हमारा बड़ी रेजिस्टेंस का फॉल्ट होता, अगर बड़ी रेजिस्टेंस का फॉल्ट नहीं होता तो दोस्तों सप्लाई का फॉल्ट निकलता, ठीक है ना। तो मैं ये आपको पूरा आगे तक का लेवल बता के चल रहा हूँ, ठीक है। तो जब ऐसी ऐसी दिक्कत आती है तो हमें ये ट्रैक करना होता है कौन सा चैनल के लिए कौन सा आउटपुट है। अब भाई हमारे लेफ़्ट चैनल पे तो यहाँ पे अलग थी, और राइट चैनल के लिए अलग थी। राइट चैनल के लिए आउटपुट थी, और जो हमारी इंटरनल स्पीकर है दोस्तों वो लेफ़्ट साइड वाले थे। तो हमने क्या किया, अब यहाँ पे हमें फॉल्ट दिख गया तो हम यहाँ पे प्रिंट को स्क्रैच करते हैं जल्दी से बारीक ब्लेड से, और यहाँ पर जो दोस्तों क्या है हम वहाँ पे सोल्डरिंग जमाएंगे अच्छे से। तो ये दोस्तों देख सकते हो ये आयरन है, इससे हम सोल्डरिंग जमाएंगे। ये दोस्तों आयरन जो है मैंने ऑनलाइन मंगाया है, मैं आपको वेबसाइट का लिंक दे दूँ, काफ़ी अच्छी वेबसाइट है दोस्तों वेबसाइट पे मैंने एक देखा था कि इसमें एडजस्टेबल करने के लिए जैसे आप काम कर रहे हो उसके हिसाब से एडजस्ट कर सकते हो। देखिए यहाँ पे हार्ड सोल्डिंग है, तो मैं इसको यहाँ पे 450 से 500 के बीच में यहाँ पे रीडिंग बढ़ा लूँगा मिड इसकी आयरन की। और दोस्तों बिट भी इसमें काफ़ी अच्छी मिली मुझे, सुंदर काफ़ी अच्छी क्वालिटी की बिट मिली। ये आपका 5 वाट से 60 वाट तक का रेंज इसकी आप कर सकते हो। और दोस्तों मेन चीज़ इसमें क्या है, 2 से 3 सेकंड के अंदर ये गर्म हो जाता है। तो आपको दोस्तों कैसे लगे, मतलब प्लग लगाओ और दोस्तों टेम्परेचर सेट करो और अपना रेडी टू वर्क, मतलब ये काफ़ी चीज़ अच्छी लगी। वरना दोस्तों क्या होता था नॉर्मल जो ये होते थे हमारे आयरन, ये पहले लगाओ 1-2 मिनट इसे गर्म करो फिर यूज़ करो, फिर ओवर हीट हो जाए तो दिक्कत। तो इसमें अपने हिसाब से टेम्परेचर सेट कर सकते हो। और दोस्तों सोल्डर इतनी अच्छे से पिघलाएगा, चाहे लोकल सोल्डर चाहे ओरिजिनल सोल्डर हो, मतलब आयरन को लेकर भी हाथ में ऐसा लगता है हाँ एकदम जेन्युइन प्रोफेशनल टूल्स है। तो दोस्तों काफ़ी अच्छा टूल्स है, आप जाके खरीद सकते हो, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में, वहाँ पे कोड भी दे दिया जाएगा आपको, जिससे आपको कुछ ना कुछ बेनिफिट और डिस्काउंट भी मिल जाएगा। तो दोस्तों देखिए हमने यहाँ पे दोनों पिनों पे यहाँ पे अच्छे से सोल्डरिंग कर देनी है, ठीक है। और अच्छे से यहाँ पे सोल्डर जमा देना है प्रिंट पे, ठीक है। यहाँ पे अच्छे से मैंने सोल्डर जमा दिया है, काफ़ी अच्छी सोल्डरिंग कर दी है यहाँ पे दोनों तरफ से, काफ़ी प्रिंटिंग भी अच्छी हो गई है। तो दोस्तों अब मैं इसको टेस्ट करूँगा। तो मैं यहाँ पे बीच सोल्डरिंग मतलब सेट को ऑन करने से पहले इसके बीच में जितना भी वायर वगैरह होगा रांगा वगैरह उसको साफ़ कर लूँगा और यहाँ सफाई कर लूँगा। तो दोस्तों हमने यहाँ से कैमरा हटा लिया है और अभी इसको करते हैं चेक।
तो सेट को करते हैं ऑन और इसको करते हैं कनेक्ट, और कनेक्ट करने के बाद आपको साउंड सुनाते हैं। पहले आपने देखा होगा कैसा था, अब देख लेना अब दोस्तों कैसा रहने वाला है। तो यहाँ पे प्लग लगा दिया हमने बोर्ड में और सेट को करते हैं कनेक्ट। इसके अंदर ब्लूटूथ की चिप लगी हुई है, इसमें कोई ब्लूटूथ सिस्टम या ऐसा नहीं है। तो ये देखिए दोस्तों, ये देखिए साउंड, पहले से साउंड देख लीजिए। पहले भी आपने साउंड देखा था और अब देख लीजिए, क्लैरिटी देखिए कितना। एकदम ज़बरदस्त साउंड आ रहा है, एकदम क्वालिटी एकदम नंबर 1। तो देख सकते हो दोस्तों एकदम नंबर 1 साउंड आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं है, एकदम फर्स्ट क्लास साउंड है, एकदम क्लियरिटी आ चुकी है। तो इसी तरह से वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।